ज़ुएब खान ने कमेंट किया है कि भाई कॉकटेल्स और लव बर्ड्स एक कॉलोनी में रह सकते हैं। जी मेरे भाई, क्यों नहीं रह सकते, ये एक कॉलोनी में इकट्ठे रह सकते हैं। मैंने भी रखे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। कॉकटेल्स भी देख सकते हैं, लव बर्ड्स भी देख सकते हैं। मैं आपको बैक कैमरे से विज़िट करवाता हूँ। ये देखें, ये कॉकटेल्स बैठे हैं, चेरी, ये वाइट इनो बैठे हैं, ये क्रीम इनो बैठे हैं, कुछ यहाँ पर कॉकटेल्स बैठे हैं, और ये लव बर्ड्स बैठे हैं। ये अल्बाइनो लव बर्ड्स हैं, यहाँ भी लव बर्ड्स हैं। ये कॉकटेल साथ बैठा है, वाइट इनो, ये देख सकते हैं। तो ये एक कॉलोनी में रह सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मसला है, ज़्यादा मसला नहीं है। वो मसला ये है कि लव बर्ड्स और कॉकटेल जब इकट्ठे होते हैं एक जगह पर, या दाना खाने लगते हैं या पानी वगैरह पीने लगते हैं, तो जो दिखने में छोटे हैं लव बर्ड्स, वो इनको मारते हैं थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं मारते, ऐसी हल्की सी चोंच वगैरह मार देते हैं डराने के लिए, और वो बड़े वाले कॉकटेल डर जाते हैं भगाने के लिए। तो इतना वो नहीं लड़ते कि एक दूसरे को मार मार के बेहाल कर दें। ये एक कॉलोनी में रह सकते हैं, आप रख सकते हैं।